तो ये है इसका अनबॉक्सिंग वीडियो जो अभी अभी जस्ट आया है अमेज़न से। ये हमारा काम चलाओ चाकू और इसको काटते हैं पहले। दिखने में तो वेट लग रहा है, बाकी मुझे नहीं पता। पैकिंग ठीक ठाक है। उसके बाद देखते हैं अंदर से क्या निकलता है। इसका बॉक्स साइड में ये हो गया इसका 40 पीस वाला आयवा। ये तकरीबन ऑफर में 600 समथिंग करीब कुछ आया था। मैंने इसको ऑर्डर किया था अब 4 दिन के बाद आगे। मेरे को ये आज 2 या 3 दिन पहले ही मिल गया। एक्सपेक्टेड डिलीवरी कुछ और दिखा रहा था। तो है नहीं, इसको भी रखते हैं साइड पे। ये एक बेसिक टूल किट है जो लेकर आने में मैंने ऐसे ख़राब कर दिया सबको यहाँ बट इसको जगह पे वापस से प्लेस करते हैं। ये मेरा ही कारनामा है क्योंकि हम इसको अभी उलट करके ला रहे हैं। इसमें अमेज़न वालों की कोई गलती नहीं है। दिखने में तो भारी लग रहा है, वेट भी है।